ये देखो बच्चों, कितने सारे व्हील्स वगैरह टूट गए हैं। देखो ये हमारे ट्रैक्टर टूट गए हैं। नो, ये देखो हमारा ट्रैक्टर टूटा हुआ है, ये हमारी कार टूटी हुई है। चलो इनको रिपेयर करते हैं। सबसे पहले करते हैं इस वाली ट्रॉली को रिपेयर। इसको करते हैं इस तरीके से और इसमें फंसाते हैं ये वाला व्हील्स ऐसे। तब तक हम इस ट्रॉली को रिपेयर करते हैं। वीडियो को लाइक कर लेते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं। देखो यहाँ ट्रॉली रख दी है ये वाली। इसका ट्रैक्टर कौन सा है? चलो अब सबसे पहले इस वाले को जॉन डियर को रिपेयर करते हैं। जॉन डियर के व्हील्स कौन से हैं? ये वाले व्हील्स हैं। इसमें जॉन डियर में ये वाले व्हील्स डालेंगे आज हम। ये देखो ये व्हील्स डल गए हैं जॉन डियर में, और ये दोनों व्हील्स भी डालते हैं इसी जॉन डियर में अच्छे से, जिससे कि हमारा ट्रैक्टर बहुत अच्छे से रिपेयर हो जाएगा। और रखेंगे वहीं पे ट्रैक्टर को जहाँ था। देखो कितना अच्छा ट्रैक्टर हो गया है। अब चला कर देखते हैं इसको हम। अब ये वाला व्हील्स है, एक ये वाला व्हील्स है। अब ये वाला व्हील्स डालेंगे इस वाले सोनाली के ट्रैक्टर में, ब्लू कलर वाले में। ये देखो कितना बढ़िया हो गया है। ये वाला व्हील्स डालेंगे इसमें। ये देखो ये व्हील्स डाल दिया मैंने इसमें। ये देखो अब कितना बढ़िया ट्रैक्टर हो गया है। नाइस, कितना गुड लुकिंग। देखो ये चला कर भी देखेंगे। और इसकी ये छतरी भी जोड़ देते हैं। छतरी भी जोड़ दी है। ये देखो इसकी ट्रॉली जो इसके ऊपर रखते हैं ट्रैक्टर के, और इसे ट्रैक्टर को यहीं खड़ा करते हैं। अब जोड़ेंगे हम अपनी ये वाली ट्रॉली अच्छे से उस वाले ट्रैक्टर की, अपने जॉन डियर ट्रैक्टर की ट्रॉली को जोड़ेंगे अच्छे से। ये देखो इस ट्रॉली को रखता हूं मैं इस पे। और अब ये देखो कितने व्हील बचे हैं, ये 4। अब ये 4 व्हील्स बचे हैं हमारे पास, जो हैं हमारी इस कार के। सबसे पहले ये वाला इन दोनों व्हील्स को लगाते हैं इस वाली इसमें, यहाँ पे फिटिंग करते हैं अच्छे से। ये देखो कार के व्हील्स भी फिट कर दिए हैं। अब कार को भी रेडी करते हैं अच्छे से। ये देखो अब कार भी फिटिंग कर दी है। ये देखो हमारे तीनों खिलौने रेडी हो गए हैं। चलो ट्रॉली को यहाँ रखते हैं। सबसे पहले इस ट्रॉली को एक हाथ से पीछे करते हैं, लाते हैं ट्रैक्टर को, जोड़ते हैं जॉन डियर सोनाली के ट्रैक्टर को। देखो ये सोनाली का ट्रैक्टर तो चला गया है। जाओ भाई, देखो सोनाली का ट्रैक्टर चला गया। अब ये कार भी चली गई है। अब जोड़ते हैं इस ट्रैक्टर को। बैक आओ, चलो भाई जुड़ो। अब देखो ये वाली ट्रॉली भी जुड़ गई है। अरे क्या हो गया इसके स्टीयरिंग में? ये देखो ये भी जुड़ गई है। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो।